सो है गाइस, गुड मॉर्निंग ब्लॉग। सो सुबह का ताज़ा खबर यह है कि बाइक का टायर जो है पंचर हो गया है और जो न्यू टायर था उसको लगवाना पड़ेगा। अभी पुराना टायर पंचर हुआ है तो न्यू टायर लेके जा रहा हूँ, भी लगाऊंगा। बस इसको फिट करना है और तो कुछ काम नहीं है। देखते हैं अभी ये कितना दिन चलता है। वो वाला तो अलग बीट लगाया था, ये वाला अलग है। वो वाला नाइलो ग्रिप था ना, ये वाला मोटो ग्रिप मोटो डी है। मोटो डी। उससे अच्छा है। टेढ़ा करना। तो अभी टायर लगा के निकल चुका हूँ। राइड क्वालिटी बहुत ही इम्प्रूव हो गई है। जब भी स्लिप करती थी थोड़ा बहुत, स्लिप भी नहीं करी है और पिकअप भी थोड़ा सा बढ़ गई है। क्योंकि अगर जैसे ही मैं जोर से एक्सीलरेट करता हूँ ना, ऐसे जैसे एक्सीलरेट किया तो वो स्लिप करने लगती थी थोड़ा बहुत, तो वो स्लिप भी कट गई है। तो अभी घर जाते हैं। ये देख लो, ये है मून। और देखो क्या व्यू है, देखो क्या व्यू है, देखो बस व्यू ही देखो। तो अभी आप देख सकते हो कैसे नीला 27। और देख रहे हो कैसे हालत हो गया मेरा पूरा, गर्मी में हालत ख़राब। और इधर लोग आ रहे थे, भीड़ भाड़ लग गया था, पापा सो गए हैं, तो इसीलिए मेरे को थोड़ा बहुत काम करना पड़ा। इधर जो काम कर ही रहा था। और तो फैन चला के बैठता हूँ पीछे। बहुत गर्मी है गाइस। अभी पापा सो गए हैं, देखते कब तक उठते हैं। वैसे उनके उठने से मेरा कोई ताल्लुकात नहीं है, फिर भी यहाँ पे थोड़ा सा कपड़ा मार के ही बैठना चाहिए। हम लोग का खटिया तो है इधर, तो क्यों बेकार का खटिया, मतलब चौकी में कपड़ा मारने का।